मोबाइल खाना मोबाइल हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। मैं हूं चंदा और आप लोग देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल क्वीन चंदा। तो गाइस देखिए आप लोग यहाँ पे क्या हो रहा है। आज इतनी अभी आधी रात में हम लोग सोए थे और अचानक से इतना ज़ोर ज़ोर से बारिश होने लगा और बारिश के साथ हेलस्टोन गिरने लगा। गाइस देखिए कितना बड़ा बड़ा हेलस्टोन गिरा है हमारे यहाँ गाइस, पर हमसे तो रुका भी नहीं गया। हम लाइफ में पहली बार ऐसे देख रही हूँ। होता है हेलस्टोन गिरता रहता है, पर ऐसा इतना बड़ा बड़ा इतना ज़्यादा मैंने कभी नहीं देखा गाइस। तो मैं मेरे भाई लोग सब लोग उठ के आ गए। अब देखिए गाइस हम लोग कैसे हेलस्टोन कलेक्ट कर रहे हो और साथ में हमने बहुत एंजॉय किया। आप लोग देखते रहिए गाइस। आप लोग मेरा वीडियो लाइक नहीं करते तो प्लीज़ गाइस लाइक कमेंट जरूर करिए। हाँ नारा के बरफ में पूरा वीडियो बनছে আর তুই ফটো के बाद তো একটা কে নিতে দেখাতে লাগে না। हाय दे देखा আজকে দেখা বলছি। ये माँ हाथ तो कपड़े जाते। तो गाइस यहाँ पे बहुत ठंडा है। ये गाइस देखिए लाइव का ये मेरा हम बहुत ज़्यादा खुश हो गए गाइस। पूरा आने डाला है। देखिए कितना बड़ा सप्लाई की देख लो। तो बड़ा बड़ा मिला पूरा ये पूरा ना कम नहीं होते नहीं भर्ती कर दो। बहुत ठंडा एकदम हाथ इधर कहाँ से हम पछे हाँ ऊपर से बोला बाल्टी भाई मैंने बोला बाल्टी बड़ा बाल्टी की जरूरत है। तो गाइस यहाँ पे बहुत कम पड़ रहा है हमारे पास बाल्टी नहीं बोल गिर गया है हमारे घर में। घर का टीना छेद हो गया घर में पता है गैस छत के ऊपर जो फ्लोर है उसमें टीन लगाया हुआ है, लेकिन वो फ्लोर से भी आवाज क्या बताऊं। ओह माय गॉड गाइस लाइफ का फर्स्ट टाइम इतना। हाँ गाइस मेरा भी लाइफ में फर्स्ट टाइम। गाइस हाथ पैर जो है ना पूरा ठंडे से चल नहीं रहे। भर्ती करे तो पूरा भर्ती हो जाएगा। मैं तो बड़ा बड़ा ही थी और सच्ची की कथा थी। ओ माँ हाथ पूरा ठंड हो गया गाइस सुबह तक क्या होगा गाइस इतना ठंडा है। গরম গরম করছে এই গরম গরম আমার বাড়িতে লাগছে। আমি আর তো পালং নিচে ঢুকে রট ফটাই ধরে এটা পুরো বাড়ি তো দেখে উঠ করে কাটো দেখি যাচ্ছে যে কাটো আই যাচ্ছে ভিডিও আছে গেল রে ফোন করলো নাই ফোন করলে দেখলে ফোন করলে ওই গাইস माय गॉड भैया लाइफ में फर्स्ट टाइम मुझे बहुत खुश हो गया। लेकिन तो ब्लॉग बनाते हैं ना। हाँ वीडियो करी वीडियो करते। ओह माय गॉड गाइस देखिए इधर देखिए ये क्या हो रहा है। वहाँ से नहीं कुदाए गाइस देखिए पूरा नाला दीदी जाओ तो पाथर जाओ तो यहाँ से उठाओ रे यहाँ जाओ तो बहुत एक कदा बाल्टी ले तो बाल्टी ले यहाँ का गोले गलो गिला माटी रहे। हाँ ये बड़ो बड़ो गिट रे मां को तुम तीनी घर थाकती ना घोड़े के ना ओह माय गॉड कहीं काश्मीर बने गेले नहीं होते हुए आरो बराबर रख नहीं
गाइस देखिए ये सारा इतना ठंड घुमा देखिए ये सब क्या हो रहा है। गाइस देखिए कैसे आज हमारे यहाँ पे गाइस देखिए ये तो बहुत ज़्यादा कम है गाइस, हम तो बहुत ज़्यादा उठाए। ये देखिए गाइस, गाइस देखिए गाइस पूरा बिछ गया, बारिश जैसा हुआ। ये देखिए गाइस, गाइस देखिए वो कौन है, पिटकू ना क्या है। गाइस देखिए भाई कैसे उठा रहा है। भाई हम लोग बोलो अभी खाना, अभी इनको हम खा सकते। गाइस देखिए, गाइस इधर देखिए गाइस कितना सारा है। ये गाइस देखिए तुझको देखे मरना जाऊं इधर देखिए गाइस, ये देखिए गाइस। तो गाइस आप लोग देख रहे हो इतना कितना बर्फ गिरा हुआ है। इधर देखो भाई गाइस, इधर देखो वो ये कितना बर्फ है। लाइफ में पहली बार अभी मैंने वो ये इतना ठंडा लग रहा है। वो ये गाइस देखिए कितना ज़्यादा इतना बर्फ यहाँ पड़ा हुआ है। देखिए गाइस कितना है, लाइफ में पहली बार है। इसको देखो हमारा छोटे बच्चे किससे देखिए सर, ये देखिए कितना गिरा है, कितना पारा गाइस। आप लोग देख रहे हो गाइस, इसको देखो गाइस, ये तो हमारा छोटा पिंटू बच्चा है, इसका नाम है सुना। इस तरह देखो, इधर देखो, इसको देखो अभी हो जाएगा एक बार। बहुत ज्यादा देखिए कितना बड़ा। देखिए ये सब गाइस, इधर देखिए ये मेरे भाई देखिए कितना लेके आओ। गाइस देखिए ये देखिए गाइस, इधर देखिए इतना ठंडा लग रहा है, बहुत ज्यादा ठंडा। चल गाइस ये देखिए गाइस, बहुत ठंडा है गाइस। ये देखिएगा सामने बर्फ कैसा गिरा है। तो गाइस ये देखो आपका यूट्यूबर को ये देखो गाइस देखिए, ये देखिए गाइस, गाइस इधर भी है, गाइस इधर भी है। घर में हमारे घर में बर्फ है पड़ा आज बहुत ज्यादा बर्फ। छोड़ बैग ना सामने आ जाओ, दिखाओ इधर ठंडे में बहुत दिन हम लोग गाइस अगर आपको खाना है
अगर गाइस अगर आप लोगों को खाना है मैं कमेंट में फिर कर दूंगा ओए डीजे का खीर को मार दे अरे चार को आधा साधा वो ट्रैक के गीत रो नहीं ना बाबा ने कुत्ता वो के लोड़ा करना लगी ले ना तो भाई डीजे बोल बोल दिखाई दे रहा है देखिए वो तो फूटेगा बोल नहीं रह गेलो रे लोग नहीं बोले देखने को तरसूं हे दिमाग में फोन लगा के खूब पकड़ के देखने के वीडियो कर दो गाइस ये